स्वामी जी व्हाट इज लुईस मैं चाहता हूं कोई एक अपना भाव इस प्रसंग में व्यक्त करे व्हाट इज लुईस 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 इज नॉट हियर व्हाट इज लुईस लुईस Where do you call? Is Louis is not here yet? Not yet. Oh, John, come. John. हाँ कोई और. John, come up. Louis. इन सबको देखकर तो आपको लगता होगा कि विदेशी तो हम बन गए ये स्वदेशी बने और हम विदेशी बन गए आई रिक्वेस्ट लुईस टू स्पीक फ्यू वर्ड्स अबाउट हिज फीलिंग्स हमारे शिष्य लुईस को बोल रहे हैं कि ये दो बात बोलेंगे इसका फीलिंग क्या है इसका भाव क्या है वो बताएगा थोड़ा गुरुर् ब्रह्मा माइक नहीं है माइक्रोफोन हेलो गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुदेव महेश्वरः गुरुर् साक्षात् परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः तस्मै श्री गुरवे नमः तस्मै श्री गुरवे नमः गुड इवनिंग टू एवरीवन आई प्रोस्ट्रेट to the feet of my guru shubha sandhya karnananda giri shubha sandhya wait I have to explain shubha sandhya hum guru ke paav mein pranam karte hain my salutations and pranams to all our divine hosts who are making everything they can who are making a great effort pranam kar rahe hain for us to be comfortable in this kumbh mela yahan maharaj aur jo jo hai sabko hum pranam kar rahe hain our appreciation is very deep thank you very much without you we wouldn't be able to be here thank you so much aap yahan par hai isliye bahut kuch ho raha hai aur aap humko encourage kar rahe hain isliye aapko dhanyawad hai I must say thank you you know I had a very marvelous piece of paper with all the names of all these great people and I'm sorry I lost it so I haven't been able to repeat the names hamare haath mein bahut acha paper tha jo hum khud likhe the lekin kahin kho gaya hai isliye hum dhoond rahe the isliye thoda late ho gaye hain but our appreciation really comes from the heart so it's beyond every words and every names thank you so much to hamara jo appreciation hai hamara videshiyon ka jo appreciation hai hamara apne hriday se aa raha hai isliye aap log ko hum bahut dhanyawad de rahe hain my divine gurudev asked me today hamare gurudev humko puche hain to say a few words तो दो बात आपको स्टेज के ऊपर बोलना है ऑन आवर फीलिंग्स एंड ऑन आवर एक्सपीरियंसेस फॉरेनर्स कमिंग फ्रॉम द वेस्ट तुम्हारा अपना फीलिंग क्या है विदेश से आए हुए हो और तुमको क्या भाव है क्या फीलिंग है वो बताना भारत के बारे में सो आई वाज इन माय टेंट ट्राइंग टू राइट डाउन समथिंग दैट मेक्स सेंस तो हमने अपना टेंट में बैठ के थोड़ा लिख रहे थे तो क्या बोलना है So I was thinking that perhaps you all are wondering why we foreigners are coming here from the west to be in this Kumbh Mela in India with you all. आप लोग सब आश्चर्य हो रहे होंगे कि
हम लोग ये कुंभ मेला पे क्यों आए हैं, विदेश से क्यों आए हैं, इतने दूर से क्यों आए हैं, आप लोग जरूर कुछ सोच रहे होंगे. Why we are leaving behind the comfort of our house, of our families, to be here in winter, a bit cold, a bit chilly, a bit damp. हम अपने पीछे सब कुछ फेंक के आ गए हैं, अपने माँ बाप, हमारा जो भोग विलास व्यसन जो कुछ है, जो कुछ हमारा था, अपने सब कुछ, अपना देश को, अपने पैसा को, सब कुछ छोड़ के हम कुंभ मेले पे आए हैं एक महीना के लिए. Thank you. So, as you are wondering why we are here, so, you know, in the West, in the past, at some point in the past, ourselves, we lost our spiritual traditions. पीछे बहुत साल हो गया, हमारे अपना देश का जो spiritual, मतलब जो धार्मिक tradition, जो serenity था, उसको सब हम छोड़ दिए थे. We left them behind, these traditions, for the sake of a materialistic revolution. ये सब छोड़ दिया था हमने अपने सब enjoyment के लिए, सब कुछ करने के लिए, realistic होने के लिए, ये सब हम लोग छोड़ दिए थे. So money became the new god. Money became the new god. मतलब पैसा हमारा भगवान हो गया है अभी. भारत में हमारा पैसा भगवान हो गया है. For many decades, we have been able to master nature. We have achieved all sorts of comfort. कितने सालों से हमने सब, हम लोग अपने कंफर्ट में रहे, सब कुछ, मतलब विलास व्यसन, सब भोग विलास में हम लोग रहे हैं. However, in our countries, people are living very difficult inner lives. People are dissatisfied. जो भी हो, हम लोग तो बहुत कंफर्ट में रहे हैं, लेकिन देश में हम लोग जो रह रहे हैं, बहुत दुख में अपना जीवन यापन कर रहे हैं. पैसा तो है, सब कुछ है, लेकिन और कुछ नहीं है जो हम लोग ढूंढ रहे हैं, इसलिए हम लोग बहुत दुख में है देश में, अपने देश में. We all feel an inner emptiness and we try to fill it with things. हम लोग सोच रहे हैं कि हम लोग अपने उपलब्ध कर रहे हैं, हमारे अंदर कुछ शून्य स्थान रह गया है जो पूर्ण नहीं हो रहा है. सब कुछ है, सब कुछ होते हुए भी हमारा शून्य स्थान कुछ रह गया है जो कंप्लीट नहीं हो रहा, पूर्ण नहीं हो रहा है. We are trying to fill this emptiness with things and with all sorts of sensual enjoyments. हम लोग उसी जो emptiness है, जो शून्य स्थान है, ये शून्य स्थान को भी पूर्ण करने के लिए, हमारा भोग विलास के अंदर उसको पूर्ण करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, लेकिन नहीं हो रहा है. So being unsuccessful, people today suffer from depression, anxiety. ये फुलफिलमेंट नहीं हो रहा है, कंप्लीट नहीं हो रहा है, इसलिए हम लोग सब दुख और बहुत मेंटल टेंशन, साइकिक प्रॉब्लम, इसमें सब हम लोग रह रहे हैं. Many people need drugs to sleep during the night and drugs to function during the day. बहुत आदमी हमारे देश में सो भी नहीं सकते थे, कुछ नहीं करते थे, और इसलिए ड्रग्स खा के सोते हैं. Boys want to be girls, girls want to be boys. इतना दिमाग खराब हो गया है कि जितने लड़का लोग, ये लड़का लोग सोचते हैं कि चलो हम लोग लड़की बन जाते हैं, और लड़की भी सोचते हैं चलो हम लोग लड़का बन जाते हैं. इतना दिमाग भी खराब हो गया है देश में. So we are living in confusion and we are not only destroying ourselves but we are destroying nature too. तो हम लोग ऐसे द्विधा में पड़ गए हैं, द्विधा में पड़ गए हैं, कन्फ्यूजन में पड़ गए हैं, इसलिए हम सब कुछ नेचर को खत्म कर रहे हैं, हम किलिंग कर रहे हैं. So why we come to India? We come to India because India is great. We come to India for its greatness. क्यों हम भारत आ रहे हैं? हम क्यों भारत आए हैं? भारत बहुत बड़ा है, महान है, बहुत कुछ है भारत में, इसलिए हम लोग अपना देश छोड़ के भारत आए हैं, ये सब विलास व्यसन को छोड़ के भारत आए हुए हैं.
And believe me when I say that India is great as much as the West in many fields, from medical research, from IT, etc. आप हमको विश्वास करो, भारत बहुत महान है, बहुत महान है. हम लोग क्योंकि बाहर से हम लोग आए हैं, भारत बहुत महान है, हम लोग सोच रहे हैं. But the greatness of this Mahabharat is of a different nature and is of a divine spiritual nature. That's the real wealth. ये भारत का बड़ापन जो है, महाभारत जो महाभारत है, ये महाभारत बहुत बड़ा है, इसमें बहुत शिक्षा देता है. So we come here because we are thirsty, and we are thirsty for this spiritual world, for this water that can really quench our souls. हम इस देश में आए हैं इसलिए हम लोग प्यास है, हम लोग के अंदर बहुत प्यास है. ऐसा प्यास हम सब कुछ होते हुए हमारे देश में ये प्यास बुझता नहीं है, इसलिए हम भारत आए हैं ये प्यास को बुझाने के लिए, हमारे स्पिरिचुअलिटी को लगा के. You cannot imagine how fortunate you are of being born here in India. आप लोग विश्वास the rishis, in the India of the Sanatana Dharma. आप लोग विश्वास नहीं करते हैं आप कितने बड़े, कितने ग्रेट है कि आप लोग का जन्म भारत में हुआ है. हमारा एक एक्सपीरियंस में हम बोलते हैं कि ये लोग सोचते हैं हमको आशीर्वाद करो कि दूसरा लाइफ जैसा होगा कि हम भारत में पैदा होंगे, और आप हमको भारत का नाम दे दो, यही बोलते हैं. तो ये सच में बोल रहा है कि ये भारत के आदमी कितना बड़े हैं. I've been coming here for 20 years, every year to India, and I've seen India changing dramatically. ये 20 साल हो गया भारत को आ रहा है, वो भी हमारे साथ आ रहा है, और ये 20 साल के अंदर भारत कितना परिवर्तन हो रहा है. So change is good and change is necessary, and spirit needs matter as matter needs spirit. जो भारत परिवर्तन हो रहा है ये बहुत आवश्यक है, भारत परिवर्तन होने का आवश्यक है, लेकिन but there is no Lord Krishna without Radha and no Radha without Krishna. देखो कितना बड़ा बात बोल दिया, ये राधा के बिना कृष्ण नहीं है, कृष्ण के बिना राधा भी नहीं है. So life is a marriage between Purusha and Prakriti. हमारा जीवन शादी किया है पुरुष और प्रकृति के साथ. देखो क्या क्या बात कर रहा है, देखो. So however in this great development of India in the last decades, I see India making the same mistakes we made in the West in the past. लेकिन एक बात है, ये जो परिवर्तन देख रहा है, भारत एक बहुत बड़ा गलत कर रहा है, जो गलत हम लोगों ने किए हैं पीछे, वही गलत भारत रिपीट कर रहा है. इसलिए हमको कैसे कैसे लग रहा है, भारत का ट्रेडिशन कहाँ जा रहा है. I see young Indians following blindly the tail of the West. हम देख रहे हैं कि भारत के आदमी कैसे ये फॉरेनर को सब फॉलो कर रहे हैं, फॉरेन ट्रेडिशन जो सब कुछ नष्ट कर दिया है, वही नष्ट चरित्र प्रकृति को अभी भारत पूरा फॉलो कर रहा है, इसलिए उसको दुख है. So my divine brother and sister means ये क्या बोल रहा है, समझ रहे ना कि मेरे भगवत स्वरूप भाई बहनों, मेरे भगवत स्वरूप भाई बहनों, डू नॉट लूज योर traditions. ये ट्रेडिशन जो हमारा सेरेनिटी, जो ऋषि मुनियों का ट्रेडिशन को आप लॉस करना नहीं है, आप पीछे फेंकना नहीं है. डू नॉट लूज योर वेल्थ, द रियल eternal वेल्थ. यही है आपका पूंजी, यही है आपका वेल्थ, वही है आपका पूंजी,
यही पूंजी को कभी भूलना नहीं, कभी छोड़ना नहीं, ये स्पिरिचुअल पूंजी को. We all are meditators. We meditate. We practice meditation with Gurudev. हम जितने हैं यहाँ पे सब ध्यान कर रहे हैं, क्रियायोग में ही ध्यान कर रहे हैं. ये बात तो थोड़ा ज़्यादा बोल दिया हमने. हम ध्यान कर रहे हैं गुरुदेव के साथ. I myself have been meditating for almost 20 years. हम 20 साल करीब करीब 20 साल से ज़्यादा हम ध्यान कर रहे हैं गुरुजी के साथ. And believe me when I sincerely tell you that हमको विश्वास करो जो हम पूरा मतलब अपने भक्ति के साथ इच्छा से इच्छा के साथ sincerely जो हम बोल रहे हैं that the source of all wealth lies between each of every one of you, each of every one of us. That the source of every wealth and every power lies within each of yourselves. ये जो सोर्स है, ये भगवत आशीर्वाद जो है, ये जहाँ से ये सब आ रहा है, ये सब आप लोग के पास है. इसको लूज करना नहीं. सर्वम खलविदम ब्रह्म, उसका बोध हो जाता. अपनी आत्मा का बोध हो जाने से सर्वात्मा सबका बोध हो जाता है. सो हम बड़े ही भाग्यशाली हैं ऐसे जो महामंडलेश्वर व्यास पीठ से हम मैंने श्रीमद् भागवत महापुराण की अमर कथा को श्रवण किया है. महापुरुषों का यदि एक भी वचन हृदय में हम धारण कर लेंगे तो जीवन धन्य धन्य हो जाएगा, इसमें कोई संदेह नहीं है. इसलिए हमें भगवान की कथाओं को श्रवण करने से जिन हरि कथा सुनी नहीं काना, श्रवण रंद रही भवन समाना. कहते जिन्होंने हरि की कथा नहीं श्रवण किया तो श्रवण रंद्र जो है वो सर्प के रहने का घर है. मुखम पवित्रम यदि राम नामम, हृदयम पवित्रम यदि आत्मज्ञानम, दान हस्तौ पवित्रम यदि पुण्यदानम, पादौ पवित्रम यदि तीर्थ यात्रा. तो कहने का भाव हम अमर कथा श्रवण करके धन्य धन्य हुए हैं. भगवान की भगवान की बड़ी विशेष कृपा है. इतना कहते हुए वाणी को विराम. हरिओम तत्सत, हरिओम तत्सत. श्री सीतानाथ समारंभाम श्री रामानंदारी मध्यमाम अस्मदाचार्य प्रेरणताम वंदे श्री गुरु परंपराम रामानंद सुमराम प्रादुर्भूत महितले रामाय राम भद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पते नमः. राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्रनाम ततुल्यम राम नाम वरानने आपदाम अपहर्तारम दातारम सर्वसंपदाम लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्. कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंदगोपकुमाराय गोविंदाय नमो नमः. वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी प्रमानंदं कृष्णवंदे जगद्गुरुं सच्चिदानंदरूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्रे विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नमः. हरिओं सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनायवधीतमस्तु मा विद्विषावहै. ओम शांति शांति शांति. अखिल कोटि ब्रह्मांड नायक जगत नियंता जगताधार आनंद कंद सच्चिदानंद परमानंद अखंडानंद कारण करुणावरणादि भगवान श्री राम रघुनंदन मारुति नंदन के चरणों में बारंबार कोटिशा वंदन करते हुए पुनः सलीला भगवती भागीरथी माँ गंगा यमुना सरस्वती त्रिवेणी वेणी माधव अक्षयवट और संपूर्ण यहाँ जो 12 माधव है, द्वादश माधव है, यहाँ पर सब तीर्थों की उपस्थिति है, सब देवों की उपस्थिति है. और ऐसी पावन उपस्थिति में तीर्थराज प्रयाग का कुंभ का ये पावन अवसर और इस पावन अवसर स्वामी जगन्नाथ धाम ट्रस्ट के इस कथा मंडप में श्रीमद् भागवत के अंतर्गत श्रीमद् भागवत की कथा ही है. और जो श्री गोपी गीत के माध्यम से आपने निरंतर 10 दिन तक 10 जनवरी से
19 जनवरी पूरे 10 दिन हो जाते हैं, 10 दिनों तक इस कथा का आनंद आपने लिया और उस व्यासपीठ पर विराजमान महामंडली स्वामी जनार्दन हरि जी महाराज को श्रवण किया, जिनकी सरल भाषा ने और बहुत ही सुंदर अनेक प्रसंग जो है मन को छूने वाले दृष्टांतों के माध्यम से, आख्यानोपख्यानों के माध्यम से आपने श्रवण किया। आज हमारे इस कथा विश्राम हो रही, कथा समाप्त नहीं होती है, कथा का कभी अंत नहीं होता है। हरि अनंत, हरि कथा अनंता, कहें सुनें बहुविधि सब संता। तो भगवान की कथा अनंत है, उसका कभी अंत नहीं होता है, और न भगवान का अंत है न भगवान की कथा का अंत होता है। इसलिए ये कथा विश्राम ले रही है, कल से दूसरी कथा प्रारंभ होगी, कल से श्री हनुमंत कथा यहाँ पर होगी, वो श्री स्वामी गोविंद देव गिरि जी परम विद्वान हमारे भारतवर्ष के, उनके द्वारा श्री हनुमंत कथा का कल से यहाँ प्रारंभ होगा 3 बजे से 7 बजे तक। जयपारस टीवी के माध्यम से सभी लोग, श्रोता लोग घर में बैठे श्रवण कर रहे हैं, और आज यहाँ हमारे उपस्थित हैं निर्मल अखाड़ा के निर्मल पीठाधीश्वर, हमारे अखिल भारतीय संत समिति के मुख्य निर्देशक श्री महंत ज्ञानदेव सिंह जी महाराज। पहले दिन जब कथा प्रारंभ हुई तो तब भी आप यहाँ पधारे, और आज इस कथा विश्राम हो रही है तब भी महाराज श्री का दर्शन हुआ। उन्हीं के साथ में परम विद्वान परम विरक्त संत हमारे श्री स्वामी जगदीश हरि जी महाराज, बड़े सहज सरल और परम, उनकी वाणी को आपने श्रवण किया है, विद्वतापूर्ण, बहुत ही कम शब्दों के अंदर थोड़े ही समय में बहुत उन्होंने गूढ़ रहस्य बातों को बताया। चित्रकूट धाम के परमाध्यक्ष श्री महंत रामकृष्ण दास जी महाराज, हमारे संत गुरमाल सिंह जी और पुजारी जगदीश दास जी, और हमारे उड़ीसा प्रांत के अखिल भारतीय संत समिति के अध्यक्ष स्वामी शंकरानंद जी पूरे दलबल के साथ यहाँ पर डटे हुए हैं, उपस्थित हैं। देव स्वरूप पुरुष भगवती वे शक्ति स्वरूपा मात्र शक्ति विदेविया। और आज हमारा पागड़ी सेठ परिवार, हमारे सोम भाई, चंदू भाई और सब लोग आ गए ना, अंबा भाई, विष्णु भाई, सभी लोग आ गए, वो पूरे दलबल के साथ पूरे परिवार के साथ यहाँ उपस्थित है। हेमराज गुप्ता जी भी आ गए क्या? अभी आज वो कल से वो यजमान हैं। तो आज हमारे पागड़ी सेठ परिवार जितना वो आरती में वो उपस्थित रहने वाला है, आज की आरती हमारे पागड़ी सेठ परिवार, उनके सभी बेवाई सभी 22 लोग आए हैं महाराज अहमदाबाद से, वो और जो है आज की आरती का लाभ उनको प्राप्त होने वाला है। उपस्थित भी संत महात्मा गण, हमारे कीर्तनकार उड़ीसा से पधारे हुए सभी संत मंडली और विदेशों से पधारे हुए भक्त आए, सब मिलकर के एक बार भगवान का नाम लें, बस उसके बाद आरती ही करेंगे, थोड़ी चर्चा करके आरती करेंगे। आए श्री राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम, जय जय राम, जय जय राम, जय जय राम, बोलो जय जय
भगवान उमापति महादेव रमापति रामचंद्र भगवान पवनसुत हनुमान जी महाराज गंगा यमुना सरस्वती त्रिवेणी माधव की जय। बहुत सुंदर चर्चा होगी, कराएंगे बाद में आरती के बाद में कीर्तन करा देंगे। तो बहुत पावन अवसर, भगवान की कथा जीवन की हर व्यथा को दूर कर देती है। श्रीमद् भागवत से आपने गोपी गीत श्रवण करते करते यह श्रवण किया, जब भगवान अदृश्य हो गए तो गोपियां विवल हो गई, व्याकुल हो गई। हमारे परम पूज्य कल से जिनकी कथा प्रारंभ होने वाली है, हमारे परम विद्वान भारतवर्ष के और बहुत इसरल हमारे स्वामी गोविंद देव गिरी जी महाराज आज ही कृपा पूर्ण यहाँ पर पधारे हैं, हम उनका अभिनंदन करते हैं। और इधर बिराजी स्वामी गोविंद देव गिरी जी महाराज कल 3 बजे से, मैंने अभी सूचना दी ही थी, आप शायद बाहर गाड़ी में होंगे और मैं सूचना दे रहा था, तो श्री स्वामी जी महाराज के द्वारा श्री हनुमंत कथा। हमने यहाँ 5 कथाओं का क्रम रखा, पहले क्रम में श्रीमद् भागवत से गोपी गीत, द्वितीय कथा श्री स्वामी गोविंद देव गिरी जी के द्वारा श्री हनुमंत कथा, तीसरी कथा श्रीमद् भागवत कथा पूज्य रमेश भाई ओझा जी के द्वारा, और चतुर्थ कथा स्वामी सर्वणानंद जी महाराज के द्वारा राम कथा, और पंचम कथा श्री मद भगवत गीता ज्ञान यज्ञ श्री स्वामी दिव्यानंद भिक्षु जी के द्वारा। तो 5 अलग अलग विषयों पर, और सब ने अपनी अपनी इच्छा, मैंने स्वामी जी से कहा तो स्वामी जी ने कहा हनुमंत कथा करेंगे, मैंने सर्वणानंद जी से पूछा कि आप कौन सी कथा करेंगे, बोले हम राम कथा करेंगे, भाई जी से पूछा तो उन्होंने कहा भागवत कथा करेंगे, उनसे पूछा तो बोले हम गोपी गीत पर कथा करेंगे। तो 5ों महापुरुषों ने स्वतः जो है अंत्यकरण के भाव यहाँ व्यक्त किए, और बहुत सुंदर भाव हमारे श्रीमद् भागवत से उन्होंने श्रवण कराए, गोपियों का भाव देखकर भगवान प्रकट हो गए। और भगवान ने गोपियों से कहा कि मैं तुम पर अत्यंत प्रसन्न हूँ, क्योंकि तुमने संसार का त्याग करके अपने पतियों को छोड़ा, अपने बच्चों को छोड़ा, अपने घर को छोड़ा, परिवार को छोड़ा, सभी पारिवारिक मर्यादाओं का त्याग करके केवल एकमात्र मेरी शरण में तुम आ गई हो, एकमात्र मेरे ही प्रति तुम्हारा भाव है, इसलिए मैं तुम पर अत्यंत प्रसन्न हूँ। ये अंत में, क्योंकि गोपियों ने हर जगह परमात्मा में ही को ही देखा है, और कृष्ण के बिना तो उनके जीवन में कुछ नहीं है, इसलिए ऐसी परम पावन कथा हमारे जीवन के अंदर केवल एक ही गोपी भाव को प्रकट करना है। गोपी भाव ही है कि गोवह पिबति रसा इति गोपी, जो गो इंद्रियों के समस्त इंद्रियों के द्वारा परमात्मा के नाम रस को श्रवण करती हैं, पीती हैं। गोपियां आंखों से कृष्ण को देखना चाहती हैं, कानों से कृष्ण को सुनना चाहती हैं, अपनी जीवा वाणी से श्री कृष्ण का गुणगान करना चाहती हैं, अपने हाथों से कृष्ण के लिए दही बिरोना चाहती हैं, माखन निकलना चाहते, अपने पैरों से चढ़कर श्री कृष्ण का दर्शन करना चाहती है। प्रत्येक इंद्रिय के द्वारा जो भगवान को प्राप्त करने की चेष्टा करता है, भगवान को प्राप्त कर, वही तो गोपी है। अगर अर्थात हमारी जो इंद्रियां हैं वो बहिर्मुखी ना होकर के अंतर्मुखी हो, अगर वेदांत की भाषा में कहें, अगर भक्ति के मार्ग की बात कहें, तो हमारी प्रत्येक इंद्रियों के द्वारा हम सिर्फ कृष्ण को ही चाहें, कृष्ण को ही सराहें, कृष्ण को ही देखें, कृष्ण को ही सुने। तो गोपियों की तो एक भक्ति की काष्ठा प्रकट हुई है, उन्होंने प्रत्येक दृष्टि से प्रत्येक अवसर पर अपने जीवन का प्रत्येक पहलू अर्थात प्रातः काल की बेला से अगर जागृत अवस्था में आती हैं, शयन की अवस्था में, और उनके तो स्वप्न के अंदर भी कृष्ण ही दिखलाई देता है उनके, और उन्होंने तो इस बात को डंके की चोट पर कह ही दिया था, उधो तुम भय बोरे पाती ली आए दोरे योग कहाँ राखे, या तो रोम रोम श्याम है, या तो हमारे कण कण में, और उधो मरना भय 10-20 एक हुतो सो गयो
श्याम शंको आराधे ईश, ये उद्धव हमारा तो एक मन था वो हमने कृष्ण को दे दिया है, हमारे 10-20 मन नहीं हैं, एक मन था वो हमने कृष्ण को अर्पण कर दिया, अब तुम किस मन की बात करते हो और किस मन से कौ आराधे और कौन सा दूसरा ईश्वर हमें दिखलाई दे नहीं देता, हमें तो एक ही कृष्ण दिखला है, कौ आराधे इस कौ मन को, किस को किस इसकी कौन से इस कौन सा दूसरा ईश्वर है जिसकी हम आराधना करें, हम तो एक कृष्ण को जानती हैं, कृष्ण को मानती हैं, कृष्ण को देखती हैं, कृष्ण को सुनते हैं, अर्थात प्रत्येक इंद्री के द्वारा जो श्री कृष्ण के नाम का रसास्वादन करता है वही तो गोपी हो सकता है। और गोपियों ने ये सिद्ध कर दिया था कि इस धरा के ऊपर अगर देखना है गोपी भाव को देखना है तो उन गोपियों के जीवन चरित्र को देखें, उनका प्रत्येक क्रियाएं श्री कृष्ण के लिए हैं, भगवान के लिए हैं, ऐसा मधुर भाव स्वामी जनार्दन हरि जी महाराज के द्वारा हमने श्रवण किया। आए हम इसी और वो भी और एक आधिकारिक वक्ता के द्वारा हम जब श्रवण करते हैं तो उसका हम निश्चित रूप से हमारे दिल मन और मस्तिष्क पर उसका असर पड़ता है, प्रभाव पड़ता है। और ऐसे पावन स्थान पर बैठ करके मैं तो अक्सर कहा करता हूँ, हम तो माँ की गोदी में बैठ करके भगवान की कथा को सुन रहे हैं। ये सारा क्षेत्र जहाँ पर हम कभी गंगा जी बहती हैं और इस पंडाल से ऊपर तक गंगा जी का जल का प्रवाह जाता है श्रावण और भादों में, और वो माँ ने अपना आंचल छोड़ा, आओ मेरी गोदी में बैठ जाओ, मेरे आंचल में बैठ जाओ, और माँ ने आंचल फैलाया हुआ है जो इस आंचल में बैठकर भगवान की कथा को सुनता है। और माँ के आंचल भगवान के बाद तो अगर किसी का आंचल है तो मेरी माँ का आंचल है, वो गंगा का आंचल, यमुना का आंचल है, सरस्वती का आंचल है। और गंगा यमुना में तो हम स्नान करते हैं, सरस्वती में तो हम सायंकाल के समय के अंदर, मैं तो लोगों के मन में एक भावना होती है गंगा और यमुना तो दिखलाई देती है सरस्वती का, मैंने कहा सरस्वती देखना तो मैं तुम्हें दिखला सकता हूँ, सायंकाल कथा मंडप में आना सरस्वती बहती हुई दिखलाई देगी, व्यासपीठ से जो वक्ता बोल रहे होंगे वो सरस्वती ही तो प्रभावित कर रहे होंगे, उसमें गोता लगा लेना तुम्हारा त्रिवेणी का स्नान पूर्ण हो जाएगा। तो त्रिवेणी का स्नान बिना रोज कथा नहीं सुनोगे तो गंगा और यमुना में स्नान होगा, सरस्वती का भी स्नान करना हो तो कथा को निरंतर सुनना, नित्य सुनना, प्रतिदिन सुनना, और ये दो चरणों में होगा, प्रातःकाल गंगा यमुना में स्नान करना और सायंकाल को कथा मंडप में आकर कथा को श्रवण करोगे तो निश्चित रूप से सरस्वती के स्नान का फल आपको प्राप्त होगा। इतना कहते हुए मैं स्वामी गोविंद देव गिरी जी से भी कहूँगा कि चंद शब्दों में गोपी गीत पर कुछ बोल दें, कल तो राम श्री हनुमंत कथा पर आप बोलने वाले हैं, तो ऐसे भाव हमारे स्वामी गोविंद देव गिरी जी से कहूँगा कि आज का भी संदेश जय पारस के माध्यम से पूरे विश्व के अंदर प्रसारित हो ही रहा है, तो स्वामी गोविंद देवगिरी जी से कहेंगे कि वो भी इस पर कुछ शब्द अवश्य कहेंगे। तव कथामृतम् तप्त जीवनम् कविभिरीडितं कल्मषापहं श्रवणमंगलं श्रीमदाततं भुवि गृणन्ति ते जना। श्रीमद् भागवत की कथा का हृदय स्थान दशम स्कंद है। दशम स्कंद के पंच प्राण रास पंचाध्यायी के 5 अध्याय और रास पंचाध्यायी के 5 अध्यायों का मुख्य प्राण गोपी गीत है। सारे संसार में इस प्रकार का विरह गीत आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा। ये समस्त विरह गीतों की गंगोत्री है। भुवि गृणन्ति ते भूरिदा जनाः। पूज्य श्री जनार्दन हरिजी स्वामी महाराज ने
गोपी गीत के भावों का वितरण आप लोगों के मध्य में किया। मैं दौड़ता दौड़ता आया, कितने महान वक्ता भगवत प्रेम का दान कर रहे हैं, अपनी झोली में कुछ आ जाए, लेकिन वो तो पूर्ण हो चुका था। लेकिन उनकी कथा का सारा सार पूज्य जगतगुरु महाराज जी ने निकाल करके अमृत बिंदुओं के रूप में हमें दे दिया, हम कृतार्थ हैं। गोभी नाम इंद्रिय ही कृष्ण रसम पिबति सा गोपी, इसको आधार बना करके आपने जो कहा वही सब कुछ है। एक बात केवल बतलाना चाहता हूं, गोपी गीत की अत्यंत उत्कट विरहावस्था यह कौन सी स्थिति है? यह वो स्थिति है जिस स्थिति का सामना संसार के हर संत को कभी न कभी करना पड़ता है जो भगवत साक्षात्कार के मार्ग पर चलता है। क्या स्थिति है वो? गोपी गीत के भाव अत्यंत उत्कट है, उत्कटतम है। केवल उस गीत को आप अर्थ समझ करके गाते रहो तो भी ये गीत आपको रुलाए बिना नहीं रहता है। ये गोपियों का रुदन है और ये गोपियों का अत्यंत तन्मयता पूर्ण रुदन है। गोपी गीत के आरंभ में दो श्लोक आते हैं जो अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये तो प्रभु के द्वारा गोपियों का किया गया वर्णन, लेकिन वहां पर जो श्लोक आते हैं आत्मा गाराणी नात्मा गाराणी सस्मरु तन्मनस्कास्तदालापस्तद्विचेष्टास्तदात्मिकाः तद्गुणानेव गायन्त्यो नात्मा गाराणी सस्मरु। एक एक शब्द इसका महत्वपूर्ण है। तन्मनस्कास्तदालापास्तद्विचेष्टास्तदात्मिकाः तद्गुणानेव गायन्त्यो नात्मा गाराणी सस्मरु। मुख्य बात, गोपियों को अपने घर का स्मरण नहीं रहा। जीव का घर कौन सा है? ईटे गारों वाला घर अपना घर नहीं होता है। जीव का निवास कुछ दिनों तक इस देह में है। इस शरीर को भुला करके जब भगवान का अनुसंधान किया जाता है उस अवस्था में ये गोपियां हैं। और ये अवस्था कब आती है? एक बार प्रभु ने दर्शन दिया, एक बार रास हुआ, लघु रास हो गया, लेकिन लघु रास में गोपियों को थोड़ा अहम का जागरण हो गया। पहले तो गोपियों ने भगवान को बहुत मनाया, कृपा पूर्वक भगवान ने जब रास का आरंभ कर दिया तो गोपियों को लगा वाह, इतनी देर तक तो नहीं नहीं कहते थे, लेकिन अब तैयार हो गए ना रास के लिए, क्यों हुए? गोपियों को लगा कि हमें कुछ खास है इसलिए भगवान को तैयार होना पड़ा। ध्यान ये रखना, जब भी जीव का अपनी विशेषताओं की ओर ध्यान जाता है समाधि भंग हो जाती है। संपूर्ण रास पंचाध्यायी समाधि का विज्ञान है। अहम का जागरण ही समाधि का भंग है और अहम का विलय ही पूर्णता की प्राप्ति है। गोपियों के भीतर अहम जागरण हो गया, उनका यह अहम जैसे प्रभु ने देखा, भगवान तासाम तत्सौभगम मदम वीक्षमानंच केशवः। सौभगम मदम, सुखदेव जी महाराज का शब्द बड़ा सुंदर है। भगवान के साथ रास रचने का हम लोगों को अधिकार मिला,
और वो हमारी विशेषताओं के कारण मिला, ये मद है। तासाम तत्सौभग मदम वीक्ष मानंच केशव प्रशमाय प्रसादाय। जीव का अहंकार जागरण यही जीव का पतन है। इसलिए भगवान अपने प्रेमी लोगों के भीतर अहंकार का जागरण नहीं होने देते, इसलिए उसका प्रशम करना चाहते हैं। अब उस अहम का प्रशम करने का उपाय क्या था? तत्रैवांतर दीयत, भगवान अंतर्धान हो गए। और तब फिर क्या हुआ? अब देखो गोपियों की स्थिति क्या हुई है। एक बार कृष्ण रस का पान किया, भगवान के साथ थोड़ा तो रास रचा। विडंबना यह होती है कि एक बार जिसने कृष्ण का स्वाद चखाना, उसको संसार का स्वाद अच्छा नहीं लगता। गोपियों ने एक बार कृष्ण का सानिध्य का लाभ लिया और फिर भगवान चले गए, अंतर्धान हो गए। ध्यान रखना, संसार छूट गया और भगवान भी बिछुड़ गए। अब ये मन कहां रहेगा? भगवान के रस का आस्वादन करने के कारण संसार का रस समाप्त हो गया और जिस प्रभु में रस आया वे भगवान भी अंतर्धान हो गए। नाउ वेयर टू स्टे अपॉन, अब ये मन कहां लगे? मन को कोई आलंबन नहीं है। इस अवस्था में हर संप्रदाय का हर संत रोता है। कबीरदास जी महाराज ने इसी इसको थियोलॉजी में, मिस्टिसिज्म में, साक्षात्कार शास्त्र में कहते हैं आत्मा की अंधकारमयी रात्रि, द डार्क नाइट ऑफ द सोल। इसमें क्या होता है? कबीरदास जी से पूछिए, वे कहते सुखिया सब संसार है, खावे अरु सोवे, दुखिया दास कबीर है, जागे अरु रोवे। जागे अरु रोवे, संसार छूट गया, भगवान भी बिछुड़ गए, अब क्या करना? आपको पता होना चाहिए भगवान चैतन्य महाप्रभु के जीवन के अंतिम 18 वर्ष जगन्नाथपुरी की गंभीरा गुफा में बीते और इन 18 वर्षों में कभी भी उनके नेत्रों को लोगों ने अश्रु नहीं है ऐसी अवस्था में देखा ही नहीं। सतत अश्रुपात। लेकिन ये बड़े पवित्र आंसू होते हैं, ये अहम को गलाते हैं और अहम गलता जाता है उतने उतने भगवान अपने आलिंगन में हम लोगों को ले लेते हैं। भगवती राधा रानी की कृपा से, भगवती गंगा यमुना मैया की कृपा से, भगवती सरस्वती की कृपा से यह अश्वत्थ स्थिति हम सब लोगों को प्राप्त हो, इतनी कृपा सद्गुरु की हम सब पर हो जाए, ऐसी प्रार्थना करता हुआ अपनी वाणी को विराम देता। आरती आए हमारे सोम भाई, पागड़ी सेठ, चंदू भाई, विष्णु भाई, अंबालाल भाई, सभी आरती के लिए पधार जाएं। और आरती के बाद कीर्तन होगा, हमारी कीर्तन मंडली का तो आनंद लिए बिना तो यहाँ से हम प्रस्थान नहीं करेंगे। आए सब भाव के शीघ्रता से सभी लोग मंच पर आ जाएं आरती वाले, केवल पगड़ी सीट परिवार आए और वे प्रवृंद जो है आरती की तैयारी कर देंगे और भाव के साथ आरती करेंगे। ज्वलामालन्यै नमः रत्नेश्वरी नमः सदभूपचारार्थे गन्धाचर्षभानि समर्पयामि नमस्करोमि इदग्गो हवेः प्रजानानां मे अस्तु दासवीरग्गो सर्वगणगो स्वस्ताये आत्मा सानि प्रजा सानि पशु सानि लोका सान्याभाय सानि अग्नेः प्रजां बहुलां मे करोत्तन्नम्
पायो रेतु असमासु दत्त हस्ताभ्याम आतुरंदनाम आरातिगणाम हस्तपक्षालपुरकमंदपुष्पांजलि ओम जतनीर रत्नमय जानता देवा स्थानी धर्मानि पदमान्यासन्न तेहनाकं महिमानः सासंदत्र पूर्वे साध्याः शांति देवाः ओम राजाधिराजाय प्रसह्यवायने नमो वयम् वैष्णवाय कुर्महि समीकामान् कामकामाय मह्यम् कामेश्वरो वैष्णवणो ददातु कोयिराय वैष्णवाय महाराजाय नमः ॐ विश्वत चक्षुरुत विश्वतो मुखो विश्वतो बाहुरुत विश्वतः पात्
सम्बाहुभ्यां भवति सम्पतत्रे द्यावाभूमि जनयन् देवैकः ॐ एकलन्दाय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ते प्रचोदयात् ॐ नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात् स्वस्तिसाङ्गाभ्यां सपरिवाराभ्यां सायुधाभ्यां सभक्तिकाभ्यां सवाहनाभ्यां भगवते श्रीमन् शिवभावग्रन्थाधिष्ठा श्रीकृष्णाय नमः चरणकमलौ मन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि एकां प्रदक्षिणामि यानि कानि पापानि जन्मान्तकृतानि च तानि सर्वाणि नश्यन्त प्रदक्षिणापदे पदे नमः सर्वहितदाय जगदाधारहे साष्टाङ्गोऽयं प्रणामस्तु प्रत्येन मया कृत साष्टानमस्कारान् समर्पयामि कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रताक्लेश नमोऽस्तु ते व्यास विशालबोद्धये फुल्लारविन्दाय दपात्रनेत्र तेनात्मया भारत तैलपूर्ण प्रज्वालितो ज्ञानमया प्रदीप व्यासाय नमस्कारान् समर्पयामि भूलकृष्णकन्हैयालाल की जय भूलभारती बिहारी लाल की जय धर्म के अधर्म का प्राणियों में विश्व का कल्याण जो माता के गंगे मैया के पूज्य जय हो हाँ हरे राम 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 हरे हरे जाइए समस्त कीर्तन मंडली को कह दि जाऊँगी ये महाराज आदेश काली तीनटा बेले आम मैने समस्ते इठी आसवा ठीक अच्छे प्रत्येकटा लोक इठिक आसब आनिटा बेले आमर पोथी जात्रा हम काली ठू महाराज कथा हनुमान कथा आरंभ हबो एवं प्रथमे आमे समस्ते आरंभ कराइबा बुझेला तेणु आज जदि केही आसी नाहंती तांकु भी मध्य कहिबो समस्ते एक साथ रहिबे इट इज स्पेशल रिक्वेस्ट टू ऑल आवर क्रियावान्स यूरोपियन डिसाइपल्स Please be here tomorrow exactly 3 o'clock, 3 p.m. with me. We all have to be present here with Swamiji and all other Swamijis. Tomorrow there will be new katha, the Bhagavata katha. The Bhagavata katha has completed today. And Hanuman Katha will be from tomorrow. Of course, it will be a time to time. It will be also in English. Am I right, Swamiji? So it will be also in English time to time. I am very sure you will enjoy this very much. In English, as much as you require. So it is blessings of Swamiji again. He is saying that as much as you require
speaking in English, he will do that. So please, all European disciples, आउ तम्माने समस्ते आमे एकत्रित होई समस्ते काली कथा आरंभ करैबा ठीक अछि एतिके कहुचि तम्मानकु जे न रहइबो कोन हबो मर पिटा हबो मा कहउचन्त ओडिया रे जे अच्छा अच्छा हां अच्छा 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 मा कहलेनी जे न रहइबो ते माड़ खाइबो स्वामी जी गोटु माड़ खाइबो बेसिक रे हला तेणु स्वामी जी आदेश सम्मान आसिक रहइबो समस्त माने एतकी कही समस्त मान को प्रणाम थैंक यू वेरी मच एवरीबॉडी दैट यू ऑल आर हियर विथ दिस फ्यू वर्ड्स